ये हमारा ब्रिस्टल का म्यूनिसिपालिटी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन just known as a city council. यहाँ पे एक बहुत ही सही पेंटिंग है, देखो ब्लैक की वजह से नहीं दिखेगा सर, एंड इसी शेड पे आता मुझे को दिखा, दैट इज कॉल्ड बहुत ही फेमस कमर्शियल सेंटर है. है सिटी काउंसिल एंड ये उसका ग्राउंड, ये उसका पूरा ग्राउंड. दिस इज द होल म्यूनिसिपालिटी ऑफ ब्रिस्टल is known as BCCL. Yeah, BCCL is British City Council Limited, I suppose. I don't know what it is. And यहाँ पे जाओगे, this is the whole thing. Yeah. एंड पहले मैं यहाँ पे काम करता था, ब्रिस्टल मैरिट रॉयल. So actually यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो मुझे तो रास्ता क्रॉस करना. हाँ जरा